आप अपने नाम का रिंगटोन बनाना चाहते हैं, अपने नेम का जो रिंगटोन बनाना चाहते हैं, यहाँ पे एक गूगल का सर्च कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो आपके नेम का होगा वहाँ पे आपको रिंगटोन जो आपको बन के मिल जाएगा। तो आप वहाँ से जो डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली आपको चले जाना है गूगल पे, उसके बाद अपने नाम को लिखना है, उसके बाद FDMR को लिखना है, उसके बाद सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपको जो वहाँ पे आपके नाम का जो भी आपको वहाँ पे लिखा हुआ होगा सर्च बार में, वहाँ पे आपको उस पर क्लिक करना है। देन आपको चले जाना है, थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे जाना है। उसके बाद आपको वहाँ पे डाउनलोड का बटन मिल जाएगा और आप उस मिस्टर शाहनवाज, आपको कोई दिल से याद कर रहा है। वीडियो को डाउनलोड कर लीजिए और उसके बाद आप उसे अपने रिंगटोन की तरह यूज़ कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं अपने फ़ोन में।